गाइस, कुछ लोग नाक के बालों को अंदर तक पूरी तरह से काट डालते हैं, पर नाक के बालों का पूरी तरह से सफाया आपकी सेहत के लिए खतरनाक हो सकता है। कैसे? चलिए जानते हैं। नंबर 1, नाक के बाल हमको कई तरह के वायरस और बैक्टीरिया से बचाते हैं। नंबर 2, नाक के बाल मौजूदा नमी के साथ मिलकर वायरस को फेफड़ों तक जाने से रोकते हैं। नंबर 3, नाक के बाल पर्यावरण में मौजूद हवा को फिल्टर करके हमारे फेफड़ों तक पहुंचाते हैं। नंबर 4, नाक के बाल अस्थमा के खतरे से भी हमें बचाते हैं। एंड नंबर 5, नाक के बाल ज्यादा होने पर नेजल एयर फ्लो भी ज्यादा होता है। तो अगली बार नाक के बालों का पूरी तरह से सफाया करने से पहले 100 बार सोचिएगा। मेडिकल साइंस में कोई भी प्रॉब्लम हो और कितनी भी पेचीदा क्यों ना हो, उसका हल हमारे डॉक्टर्स किसी न किसी तरीके से निकाल ही लेते हैं। और कुछ ऐसा ही हुआ अमेरिका के NYU हेल्थ मेडिकल सेंटर में, जहां पहली बार सूअर की किडनी को इंसान के शरीर में ट्रांसप्लांट किया गया। बड़ी बात यह भी है कि सूअर की किडनी इंसान के शरीर में सफलतापूर्वक काम भी कर रही है। अंगों की कमी को दूर करने के लिए सूअर के ऊपर काफी दिनों से यह रिसर्च किया जा रहा था और इस सफल ट्रांसप्लांट के बाद से आने वाले दिनों में मानव अंगों की कमी को दूर किया जा सकता है। अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।